नमस्कार दोस्तों, आज की सबसे बड़ी और ताज़ा खबर। गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत। भारत में बने 4 कफ सिरप को लेकर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जारी किया ऐलान। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने गाम्बिया में हुए 66 बच्चों की मौत के बाद भारत में बने 4 कफ सिरप को लेकर किया अलर्ट जारी। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी जारी चेतावनी में कहा है कि इन बच्चों की मौत का संबंध भारत में बने 4 कफ सिरप से हो सकता है। न्यूज़ एजेंसी AFP ने एक रिपोर्ट में यह जानकारी दी है। अब तक गाम्बिया में किडनी फेल से 66 बच्चों की मौत हो चुकी है। इन मौतों ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का भी ध्यान अपनी तरफ खींचा, जिसके बाद उसने इसके कारणों को लेकर जांच शुरू की। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जांच पूरी होने तक इन कफ सिरप का इस्तेमाल नहीं करने की सलाह दी।